मोहब्बतें हैं उनको आपको सुनना है। अहमद रजा भाई तो ऐसे ही देख रहे हैं कि जैसे कुछ गलती होने वाली है, ऐसा नहीं है कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े हैं, फ्रंट पे बैठो तो अल्लाह का शुक्र है वो काम अंजाम दो कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े हैं। मैं सरकारे उमर के हवाले से एक शेर पढ़ता हूँ कि तुम्हें बताऊं कि क्या क्या मेरे उमर ने किया, नबी के दीन को ऊंचा मेरे उमर ने किया, और जहां पे आतिशो असनाम के पुजारी थे उसी जमीन को मुसल्ला मेरे उमर, कि जहां पे आतिशो असलाम के पुजारी थे उसी जमीन को मुसल्ला मेरे उमर ने किया। वो तलवार उठाना पड़ता है, दुश्मन की औकात दिखाना पड़ता है। अल्लामा अब्दुल वहीद साहब बैठे हुए हैं और गुफरान भाई के जितने भाई हैं, जमाल भाई और गुफरान भाई, कमाल भाई, ये सब मौजूद हैं यहाँ। देखिए एक शेर कि हाथों में तलवार उठाना पड़ता, दुश्मन की औकात दिखाना पड़ता है, दीन पे चलना खेल नहीं है बच्चों का, सर देकर इस्लाम बचाना पड़ता है, कि दीन पे चलना खेल नहीं है बच्चों का, सर देकर इस्लाम बचाना पड़ता है। जमाल भाई आप इसी तरह आते रहे तो इसमें एक एक शेर इंशाल्लाह पढ़ता रहे कि हाथों में तलवार उठाना पड़ता है। वो सरकारे गरीब नवाज के हवाले से मैं आखिरी शेर पढ़ता हूँ, जिनको मोहब्बत है उनकी आवाज़ आएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह का शुक्र है कि वो मेरे ख्वाजा की चौखट है। हिंदुस्तान भर में जितने भी लोग प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि सबकी चादर सरकारे गरीब नवाज के उर्स के मौके पर पेश की गई है। आज जो लोग सर्वे के नाम पर जुल्म के पहाड़ तोड़ना चाहते हैं, मैं तो कभी कभी सोचता हूँ अल्लामा हामिद साहब कि यार आखिर ये लोग अपने घर की खुदाई क्यों नहीं करते, कभी मस्जिद में खुदाई, कभी दरगाह पे खुदाई, समझ रहे हो। मैं तो डंके की चोट पर कहता हूँ कि मेरा ख्वाजा हिंदुस्तान वालों के लिए रहमत बन के तशरीफ लाया, मेरा ख्वाजा हिंदुस्तान वालों के लिए रहमत बन के तशरीफ लाया है। ये तेरे शोर शराबे से कुछ नहीं होगा, मेरा यकीन है फितने से कुछ नहीं होगा, मज़ारे ख्वाजा से आवाज़ आ रही है ये मेरा मुल्क है सर्वे से कुछ नहीं होगा, कि मज़ारे ख्वाजा से आवाज़ आ रही है ये मेरा मुल्क है सर्वे से कुछ नहीं होगा, ये मेरा मुल्क है सर्वे से कुछ नहीं होगा। अजहर फारूकी साहब है, अब्दुल फत्ताह भाई, उनका शेर मुझे याद आया और इस मुनासिबत से पढ़ना बहुत ज़रूरी भी समझता हूँ। उन्होंने एक शेर कहा था कि लाख कोशिश हुई बदनाम नहीं कर पाया। एक एक आदमी मेरी बात सुने, जो धमाका खेज शेर सुनने के लिए बैठे हुए हैं उसकी बारी इंशाअल्लाह आएगी, कि लाख कोशिश हुई बदनाम नहीं कर पाया, कि लाख कोशिश हुई बदनाम नहीं कर पाया, एक दुर्वेश को गुमनाम नहीं कर पाया, ख्वाजाए हिंद का दरबार हटाने वालों पृथ्वी राज भी ये काम नहीं कर पाया, कि ख्वाजाए हिंद का दरबार हटाने पृथ्वी राज भी ये काम नहीं कर पाया। अगर ख्वाजा से मोहब्बत करते हैं तो एक नारा लगाएं, एक नारा। कितने लोग मोहब्बत करते हैं माशाअल्लाह, एक नारा, वो आपकी आवाज होनी चाहिए, एक नारा चाहिए आपका। शेर नहीं याद है इसलिए मैं कह रहा हूं। एक नारे की आवाज़ इतनी देर के बाद आई है और तुम मैदान में उतरोगे मुकाबला करने के लिए, शर्म नहीं आती है? और कहते हो कि हम ही लोग हैं जिन लोगों ने मैदान बद्र को फतेह कर लिया था। वो तुम नहीं थे, वो 1400 साल पहले के मुसलमान थे कि कलील रह के भी कसरत का राज छीना है, हमेशा बढ़ के गुरूरे मिजाज छीना है, कदम बढ़ा जरा फतेह मुबीन के वारिस कि तूने कैसरो किसरा का ताज छीना है। वो 1450 साल पहले के लोग थे। तो आपकी थोड़ी थोड़ी सी मोहब्बतें मिलती रहे। मैं सना खान रसूल मोहतरम कारी मोहम्मद शाबान साहब को आपके हवाले करना चाहता हूँ। कितने लोग उनको सुनेंगे, जरा हाथों को उठाएं माशाअल्लाह। अगर कारी साहब को मैंने आपके हवाले नहीं किया तो ये मुशायरा बाद में हम लोगों की तदफीन का अमल पहले हो। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े। इमरान भाई तशरीफ ला रहे हैं माशाअल्लाह, उनकी शादी के मौके पर ये मुशायरा है। मैं इमरान भाई से कहूँगा कि शादी आपकी है, दुआ फरमाए कि ये सब मेरे शेर में बराती बन जाएंगे।
कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े, मौला की गली में जो वफादार खड़े। आप लोग चाय भी पीते रहे और मेरा शेर भी कहीं ना कहीं से पीते रहे भाई, ताकि मुझे खुशी हो कि यहाँ सुनने वाले लोग बैठे होंगे। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े, मौला की गली में जो वफादार खड़े हैं, सिदरा से भी आगे बढ़े सरकारे मदीना, जिब्रील अमी देखने रफ्तार खड़े हैं। किस सिदरा से भी आगे बढ़े सरकारे मदीना, जिब्रील अमी देखने रफ्तार खड़े, जिब्रील अमी देखने रफ्तार खड़े। और भाई जिया भाई एक शेर पढ़ता हूँ, अहमदुल फत्ताह भाई की मोहब्बतें हैं, उनको आपको सुनना है। अहमद रजा भाई तो ऐसे ही देख रहे हैं कि जैसे कुछ गलती होने वाली है, ऐसा नहीं है। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े हैं, फ्रंट में बैठो तो अल्लाह का शुक्र है वो काम अंजाम दो। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े हैं। मैं सरकारे उमर के हवाले से एक शेर पढ़ता हूँ कि तुम्हें बताऊं कि क्या क्या मेरे उमर ने किया, नबी के दीन को ऊंचा मेरे उमर ने किया। और जहां पे आतिशो असनाम के पुजारी थे, उसी जमीन को मुसल्ला मेरे उमर, कि जहां पे आतिशो असलाम के पुजारी थे, उसी जमीन को मुसल्ला मेरे उमर ने किया। वो जौहर कानपुरी ने एक शेर कहा था कि मदीने पर फरिश्ते बारिशे रहमत नहीं करते, मेरे सरकार मक्के से अगर हिजरत नहीं करते, उमर से काम लेना था खुदा को दीन अहमद का, उमर कैसे नबी के हाथ पर बैयत नहीं करते। तो आपकी मोहब्बतें चाहता हूं बस, ये चाय की दुकान खुदा के वास्ते मेरे निजामत के दरमियान अब कभी मत लाइएगा, वरना इस शहर का कभी रुख नहीं करूंगा। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े गए, अगर अल्लाह ने ज़बान दी है तो ऊंची आवाज में बोले लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। एक साहब इंदौर की एक महफिल में कह रहे थे कि जब नाज़िम नहीं कामयाब होता तो कहता है कि कहो लब्बैक या रसूल अल्लाह, जब शायर की दाल नहीं गलती तो कहता है कि हाथों को उठा के बोलो लब्बैक या रसूलुल्लाह। तो मुझे एक बात याद आई कि आला हज़रत सरकार के मुरीद और खलीफा थे मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान अल्लामा सरदार अहमद, वो जब किसी महफिल में तशरीफ ले जाते तो कहते कहो लब्बैक या रसूलुल्लाह, फिर किसी महफिल में जाते फिर कहते कहो लब्बैक या रसूलुल्लाह। तो एक आदमी ने उनसे कहा कि हुजूर इतना लब्बैक या रसूलुल्लाह क्यों कहलवाते हैं? तो मुहद्दिस आज़म ने कहा कि मेरे हुजूर ने पैदा होते ही सबसे पहले हमें अब जब तक हमारी जिंदगी बाकी रहेगी हम अपने हुजूर को पुकारते रहेंगे। तो जमलापुर वालों, अगर अपने नबी से मोहब्बत करते हो तो अपने दोनों हाथों को उठाओ और मिलके बोलो लब्बैक या रसूल अल्लाह। जिया भाई एक शेर पढ़ता हूँ और अपना दिल निकालता हूँ, अगर आप चाहें तो उस दिल की आवाज में अपनी आवाज को मिला दीजिए, वरना शेर तो जावेद सिद्दीकी के हैं, नहीं बोलेंगे तो हिंदुस्तान में अपना बता के पढ़ूंगा। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े, अल्लामा जाहिद साहब आप सिर्फ सांस ले लीजिए, सांस। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े, मौला की गली में जो वफादार खड़े, और सिदरा से भी आगे बढ़े सरकारे मदीना, जिब्रील अमी देखने रफ्तार खड़े हैं। यूं आज भी कुफार में हैबत है उमर की, जैसे कि लिए हाथ में तलवार खड़े हैं। यूं आज भी कुफार में हैबत है उमर की, जैसे कि लिए हाथ में तलवार खड़े हैं, जैसे कि लिए हाथ में तलवार खड़े हैं। और इमरान भाई एक बात बताऊं ना, एक वहाबी ने एक सुन्नी से पूछा कि यार ये बताओ कि जहन्नम और जहन्नुम में क्या फर्क है। एक सुन्नी ने एक वहाबी से पूछा कि जहन्नम और जहन्नुम में क्या फर्क है। उसने कहा तुम्हें जाने से मतलब है कि एराब से मतलब है। अल्लामा अब्दुल वहीद साहब के घर आंगन का ये शेर है, देखें आप गोंडा बस्ती में रहते हैं तो मेरी तारीफ कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े, आराम से पढ़कर कभी दाद मिल जाती है और अगर नहीं मिलेगी तो कोई दिक्कत थोड़ी है। गुफरान भाई की ये महफिल है, उनके घर वालों ने सजाई है, और गुफरान भाई यहाँ नजराना नहीं देंगे तो इनसे दिल्ली में ले दूंगा। कि रहमत की लपेटे हुए दस्तार खड़े, मौला की गली में जो वफादार खड़े, सिदरा से भी आगे बढ़े सरकारे मदीना, जिब्रील अमी देखने रफ्तार खड़े। यूं आज भी कुफार में हैबत है उमर की, जैसे कि लिए हाथ में तलवार खड़े हैं। और 10-20 नजर आए जहां दुश्मने आका, अबे समझो कि जहन्नम के जमादार खड़े।